हेलो डियर फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। इसमें मैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूबर की सक्सेस स्टोरी बताऊंगी और वो कोई और नहीं है, कैरी मिनाटी हैं। कैरी मिनाटी का असली नाम अजय नागर है दोस्तों। अपने रोस्ट वाली वीडियो के साथ वर्ल्ड लेवल पर पॉपुलैरिटी हासिल करी है इन्होंने। फरवरी 2021 में कैरी मिनाटी की कुल संपत्ति की अगर हम बात करें तो फिल्मी सियाप्पा के अनुसार $4.3 मिलियन होने का अनुमान है, जो लगभग 32 करोड़ रुपए मान लीजिए। उनके चैनल पर लगभग 2.95 करोड़ सब्सक्राइबर्स हैं। नागर ने 10 साल की उम्र में यूट्यूब पर वीडियो पोस्ट करना शुरू कर दिया था और वो एक कॉलेज ड्रॉप आउट भी हैं। कैरी मिनाटी इंडिया के टॉप यूट्यूबर्स रोस्टर्स में आते हैं। उन्होंने जब भुवन बाम को अपने वीडियो पर रोस्ट किया था तो वो रातों रात वायरल हो गए थे। यही उनकी जिंदगी का मेजर टर्निंग पॉइंट था।